Hello friends, so here now we are going to discuss UPSC art and culture previous year's questions. Already in our first part we have discussed from 2011 to 2014. Now we are going to discuss from 2015 onwards till 2017 exam. So these are the collections of all art and culture questions which already appeared in the UPSC exam, and please definitely you need to read and cover this, because most of the time UPSC is some just change the options and then they ask. That is the reason is here we are going to discuss these 2015 to 17 UPSC question papers in detail. So please look out, okay, in this information below, and you will get the link for this part one also. And please don't forget to like the video, hit the like button and share also. It will encourage us to make more videos. So here first we are going to discuss. So this discussion is done by me, Mr. Pavan K. Okay, so here we are going to discuss from 2015 exam. So first question was this: kalamkari painting refers to. So what is this kalamkari painting is? So kalamkari, first option, hand painted cotton textile in South India. So painting here, definitely it could be one of the right answer. Second is a handmade drawing on bamboo handicrafts in Northeast India. And third is a black painted woolen cloth in Western Himalayan regions and hand painted decorative silk cloth in Northwest India. See, kalamkari painting is a very famous painting here. So whenever you are covering paintings, you will definitely going to cover this kalamkari painting. So this kalamkari painting means the painting done by the kalam on the cloth. Okay, kari means hota hai work. Okay, so here kari means work. So kalamkari artist uses a bamboo or date palm stick pointed at one end and a bundle of the fine hair attached to the pointed end to serve as a brush. So this kalamkari painting is actually famous in Machilipatnam. Very famous is Machilipatnam. So definitely Machilipatnam, it will be in Krishna district in Andhra Pradesh. So definitely it will be in the South India. Okay, South India, that is why this is the right answer. So please go through and read most of these paintings, because these paintings are important paintings. Okay, so now we are moving another question. So question number second is this: which one of the following was given classical language status recently, because it was in current affair at that time. So already one UPSC has asked question about classical language. So we can definitely see there UPSC is repeating the question on classical language. Already we know the classical language has been given to Kannada language has been given, correct, and Telugu has been given already, and Malayalam and Tamil already they have given this. So definitely now Odia language also has been given the classical language. So this is the correct answer. See, Konkani comes under this 22 language that is listed in the schedule 8. But one thing you need to remember, Konkani is the only language that is written in 5 script. Please understood this, Konkani is the only language that is written in the 5 script, correct? This thing we need to know. So this question is very easy question, it was in current actually. And one more thing we need to know, in schedule 8 actually English is not mentioned. Please take care here, English is not mentioned. Sanskrit is mentioned, and plus Rajasthani language also not mentioned. Rajasthani language also not mentioned, clear? These two languages are not mentioned in the schedule 8th of the Indian constitution. So now we are moving another question, that is question number third. Here actually the thing is that UPSC is asked there are some place of pilgrimage and locations. Okay, this can be category in geography also, but definitely why we are not added in geography, because it is some pilgrimage has been given. So holy places, so unko humko location dekhna hai. So it could be difficult, but dekhte hain kya hota hai. Pushkar in Mahadev Hills. Ek baat dhyan rakhna, Pushkar hai kahan pe? Rajasthan mein. Mahadev Hills kahan pe? Mahadev is a part of Satmala Hills. That means pehle to agar hum India ka map dekhe, India ka map, this is the India map. Then yahan pe agar Vindhya range hai, yahan pe Satpura Hills hai. Satpura Hills 1 2 3 4 aise karke, to yahan pe aapka Mahadev Hills aata hai. Lekin Rajasthan to aapka yahan pe aayega, this area. So that means this Pushkar jo hai na, ye Pushkar
पुष्कर विल बी हियर नॉट इन महादेवल्स. सो डेफिनेटली थर्ड ऑप्शन अपने आप रॉन्ग हो गया. अगर थर्ड रॉन्ग हो गया तो ये भी रॉन्ग हुआ, ये भी हो गया, ये भी रॉन्ग हो गया. सो अब आपका सिर्फ और सिर्फ ऑटोमेटिकली वन बचा है अगर आपको कोई चीज पता ना हो. लेकिन फिर भी देख लेते हैं ओंकारेश्वर सतमला हिल्स. सी सतमला हिल्स एक्चुअली आपके यहाँ पे है. सतमला हिल्स स्टार्ट फ्रॉम हियर करेक्ट. ओंकारेश्वर जो है ना वो स्थान यहाँ पे ओंकारेश्वर ड्रेम स्पेशली जो आपका वो रिवर है नर्मदा रिवर वहाँ पे है तो ये भी मैच नहीं कर रहा है. देन श्री साइलम नल्लामल्ला हिल्स यस वो वहाँ पे है. तो आपको पता होना चाहिए कौन सी है. ये आपके नल्लामल्ला हिल्स है ये. ओके ये नल्लामल्ला हिल्स एंड ये आपका है इरामल्ला हिल्स है. इरामल्ला हिल्स एंड यहाँ पे ये वेलिकोंडा ऑलरेडी पता है एंड ये वाला आपका शेष चलाम हिल्स है. शेष चलाम हिल्स और ये वाला जो है इसके जो वेस्ट में है इसको बोलते हैं पलकोंडा हिल्स करेक्ट. ओके पलकोंडा हिल्स दिस. सो ये हिल्स हैं ज्योग्राफी में बहुत इंपॉर्टेंट है आपको जरूर पढ़ना है ये. और यहीं पे देखो ये आपकी तमिलनाडु है. यहीं पे कौन सी लेक है पुलिकट जो आपकी लेक है वो यहाँ पे है. पुलिकट लेक किस चीज़ के लिए नाम मानी जाती है अभी करंट अफेयर में थी फ्लेमिंगो फेस्टिवल. फ्लेमिंगो फेस्टिवल के लिए करेक्ट पुलिकट लेक. और कुलिरू लेक आपका यहाँ पे है जो कृष्णा गोदावरी जो है ना कृष्णा और गोदावरी के बीच में आती है कोलेरू लेक. दोनों एक्चुअली में वर्ल्ड सेंचुरीज के लिए जानी जाती हैं ठीक है. और पुलिकट लेक के पास ही आपका श्री हरिकोटा है जहाँ से हमको रॉकेट लॉन्च वी डू द रॉकेट लॉन्च. सो ये भी आपका इजी क्वेश्चन था. नाउ वी आर मूविंग टू अनदर क्वेश्चन नंबर फोर. दिस विथ रेफरेंस टू द आर्ट एंड आर्कियोलॉजिकल हिस्ट्री ऑफ इंडिया विच वन फॉलोइंग वाज मेड अर्लीस्ट. मतलब जो सबसे पहले हिस्ट्री में बनाया गया दैट वाज आस्क्ड. लिंगराजा टेम्पल एट भुवनेश्वर रॉक कट एलिफेंट एट धौली एंड रॉक कट मोनूमेंट्स महाबलीपुरम एंड वरा इमेज एट उदयगिरी. सो दिस वरा इमेज उदयगिरी इट इज इन विदिशा. ऑलरेडी हमने पहले लेक्चर में पढ़ लिया था इन विदिशा इन MP में है ये ठीक है. सो स्पेशली हमने ये पढ़ा होगा जब आप पढ़ रहे होगे मौर्यन एज. ओके मौर्यन एज में पढ़ रहे होगे. इन मौर्यन एज में जब आपने देखा होगा कि दिस अशोका हैज दिस मेड रॉक कट एलिफेंट एट धौली. स्पेशली वो कलिंगा जो प्लेस है जहाँ पे कलिंगा वार हुआ था उसी के पास में ही ये रॉक कट एलिफेंट एट धौली. और अशोका का टाइम पीरियड क्या था अगर अशोका का टाइम पीरियड हम देखें तो इट वॉज एक्चुअली 269 से अगर 232 BC था. सो डेफिनेटली सबसे पहले यही बनेगा. लिंग राजा टेम्पल जो है वो आपका कब बना था 11th century AD में बना था. ओके एंड रॉक कट मोनूमेंट्स एंड महाबलीपुरम ये 7th century AD में बने थे जब ये ममल्लमपुरम और ये महाबलीपुरम डिफरेंट टेम्पल्स जो आए थे पल्लवा डायनेस्टी के स्पेशली महेंद्र वर्मन स्टेज फर्स्ट. ओके महेंद्र वर्मन नंदी वर्मन दीज टेम्पल्स. सो ये भी आपके इसमें थे. एंड वरहा इमेज जो है ना वो 5th century AD की क्रिएशन है. सो डेफिनेटली आपका आंसर होगा रॉक कट एलिफेंट एट धौली. ये आपके NCERT की 11th की जो बुक है इंट्रोडक्शन टू द आर्ट वहाँ पे इसका फिगर भी दिया हुआ है एंड UPSC हैज आस्क्ड दिस क्वेश्चन. सो डेफिनेटली इससे हमको ये पता चलता है कि वट एवर द फिगर्स इमेजेस हैज बीन गिवन इन दिस NCERT की जो बुक है 11th standard की इन इंट्रोडक्शन टू द आर्ट उसकी सारी फोटोज हमको एक बार फिर से देख लेनी चाहिए बिकॉज UPSC हैज क्वेश्चन फ्रॉम देयर. सो नाउ वी आर मूविंग to another 2016 में पहुंचते हैं. 2016 में which were questions was asked. So पहला question ये है with reference to the religious history of India consider the following statement. The concept of bodhisattva is central to Hinayana sect. हमको पता है कि बुद्धिज्म के 2 sects हैं. एक तो आपका हिनायना है एक महायाना है. जो हिनायना है इसको हम बोलते हैं लेसर व्हीकल और हिनमायना को हम लोग महायना को भी कॉल दैट ग्रेटर व्हीकल. लेकिन हिनायना पहले आया था ये बाद में आया था. इसको हम बोल सकते हैं ऑर्थोडॉक्स बुद्धिज्म करेक्ट. वाई ऑर्थोडॉक्स बिकॉज दे बिलीव इन ओरिजिनल टीचिंग ऑफ बुद्धा करेक्ट. और ये लिबरल टीचिंग ऑफ बुद्धा के बारे में बिलीव करते हैं. प्लस दे डू आइडल वर्शिप ऑफ बुद्धा दैट मीन्स आइडल वर्शिप ऑफ बुद्धा इसका मतलब क्या है कि बुद्धा को ह्यूमन फिगर मिल गया एंड इन ह्यूमन फिगर के फॉर्म में दे स्टार्ट वर्शिपिंग. बट हिनायना सेक्ट क्या है कि दे आर नॉट वर्शिपिंग बुद्धा इज ए ह्यूमन फॉर्म बट इन सिंबल फॉर्म का. सिंबल फॉर्म मतलब जैसे ट्री का सिंबल एलिफेंट का सिंबल या बुद्धा से रिलेटेड जो भी चीज हो वो सिंबल को वो पूजा करते थे. दैट इज हिनायना सेक्ट एंड ये है महायाना सेक्ट. सो द कंसेप्ट ऑफ बोधिसत्व है ये कहाँ से आया क्योंकि बुद्धा हैड रिसीव्ड दिस एनलाइटनमेंट. ओके जिसको हम लोग बोलते हैं निर्वाणा
Buddha has received this nirvana. कहाँ पे बुद्धा को निर्वाणा मिला था? बोध गया में, ठीक है, बोध गया. So thing is this कि अब मायना वालों को लगा कि because everyone cannot get this nirvana, so उनके लिए कोई इमीडिएटर मैसेंजर बीच में होना चाहिए जो कर सके. तो that is bodhisattva. Bodhisattva are those persons who are delaying their own enlightenment just so that other persons can get salvation. तो उनके लिए वो बिहाफ में काम करते थे. So ये हिनायना सेट का नहीं था, मायना सेट का. तो अपने वाले ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया. देन बोधिसत्वा इज कंपेंसुनेट वन ऑन हिज वे टू इनलाइटनमेंट, यस. And Bodhisattva delays achieving his own salvation to help all sentient, sentient human beings on their path to it. So third statement अपने आप सही. और यहाँ पे first wrong है, तो first ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया. अब आपके इन दोनों में से कोई एक choose करना है. So definitely second, 2 and 3 will be the correct answer, correct option. So ये आपको मिल गया, क्योंकि state 1 already wrong है, क्योंकि हमको पता है Bodhisattva literally means one who has enlightenment as his essence from Bodhi and Sattva. It is not simply another term for Buddha, though a Bodhisattva is a being who is destined for enlightenment rather than one who has gained it already. Matlab who actually delay actually achieving his own salvation to help others, correct. So that was the important things. Ye simple question tha, koi jyada difficult nahi tha, if we are having basic knowledge of Buddhism. And Buddhism is the chapter in Jainism jahan se UPSC hamesha ye question poochta hai. Now which one of the following books of ancient India has love story of the son of founder of the Shunga dynasty? So humko bina pe dekhe aapko pata chalna chahiye ki Kalidas ke kuch books thi. Okay, Kalidas. Okay, Kalidas ki jo books thi wo kaun si thi? Malvika Agnimitram. Okay, Malvika Agnimitram. So Malvika Agnimitram kya hai? Agnimitram, it is the book of the love story of Agnimitra. Who was Agnimitra? Agnimitra was the son of, he was the son of Pushyamitra Shunga. Pushyamitra Shunga. Ye Pushyamitra Shunga kaun the? He was the Brahman king aur isne Brihadratha, okay, Brihadratha ko kill kar diya tha, and then he actually came, he put this Shunga dynasty. Okay, he came with this Shunga dynasty. So ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, Shungas. Now the thing is that, so Kalidasa का other work भी है. एक बात और बताते हैं, 26 जनवरी जो last में जो अभी हुआ था 2018, वहाँ पे छत्तीसगढ़ का एक टेबल्यू पास हुआ था, छत्तीसगढ़ का, जिन्होंने अपना एक अपना शोकेस किया था टेबल्यू इन दिस 26 जनवरी. वहाँ पे उन्होंने शोकेस किया कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने जो कालिदासा की बुक है, कालिदासा की बुक मेघदूत, उसको रिप्रेजेंट वहाँ पे किया था. प्लीज़ टेक केयर बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है, ये करंट में हो गया, इसका मतलब मेघदूत के लिए, ठीक है. सो कालिदास की मेघदूत भी बुक है. सो यहाँ पे देखते हैं बाकी ऑप्शंस पे भी हम डिस्कस, तो करेक्ट आंसर तो यही है, ईजी है. सो बाकी ऑप्शंस पे भी हम लोग देखते हैं कि विच इज what the meaning of this. Swapna Vasudatta, what is this book? This book is written by Bhasha about romantic narratives about the Vatsa king Udayana and Vasudatta, the daughter of Pradyodata, the ruler of Avanti. Pradyodata, daughter of Avanti, correct, Avanti ruler. And Malvika Agnimitram Sanskrit play already humne pad liya hai. Meghduta ऑलरेडी हमने आपको बताया हुआ है, ये न्यूज़ में था, क्योंकि 26 जनवरी में छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट हैज़ प्रेजेंटेड टेबल्यू ऑफ दिस कालिदासास मेघदूता. मेघदूता इज नथिंग बट लिरिक पोएम रिटन बाय कालिदासा, द स्टोरी ऑफ ए किंग हु कन्विंसेस ए पासिंग क्लाउड दैट इज मेघा टू कन्वे मैसेज दैट इज दूता टू हिज वाइफ. एंड रत्नावली वेरी फेमस बुक है, ये ड्रामा बिटवीन क्वीन रत्नावली एंड कुक उदयाना. एंड रत्नावली जो है ना, ये जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री पे भी बात करती है, तो देख लेना ये जम्मू कश्मीर की जो हिस्ट्री है, ओल्डेस्ट हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर दैट इज क्रॉनिकल्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, उसमें भी इस बुक का जिक्र होता है, ठीक है. सो दिस इज द इम्पॉर्टेंट बुक. नाउ वी आर मूविंग टू अनदर क्वेश्चन नंबर थर्ड, what is are common to two historical places known as Ajanta and Mahabalipuram. सबसे पहले कि both are built in the same period. सबसे पहले हम बताते हैं कि महाबलीपुरम, हमने पहले ही पढ़ा, महाबलीपुरम belongs to 6th to 7th century AD, and this Ajanta belongs to कब करते हैं, Ajanta belongs to your especially 200 BC से 6th century AD, that is. मतलब जहाँ पे अजंता फिनिश होता है वहाँ से महाबली स्टार्ट होता है, तो दे डू नॉट बिलोंग द सेम पीरियड, सेम पीरियड में बिल्ट नहीं हुए. एंड अजंता को बनाने का किसने काम किया है, वक्ता का किंगडम, वक्ता का किंगडम. हु वाज वक्ता का किंगडम, ओके, वक्ता का कौन लोग थे,
they were the contemporary of Gupta. ओके क्योंकि गुप्ता में जो चंद्रगुप्त सेकंड था उनकी जो डॉटर थी दैट वाज एक्चुअली मैरिड टू द वक्ता का किंग. एंड नेक्स्ट बोथ बिलोंग टू द सेम रिलीजियस डिनोमिनेशंस. एक बात फिर से देख ले, महाबलीपुरम में जो रोक कट कैंप पे ले दे आर एक्चुअली बेसिकली दे बिलोंग्स टू हिंदू फेथ, करेक्ट. एंड अजंता में जो केव्स हैं, कितनी केव्स हैं अजंता में? 29 केव्स. एंड ऑल केव्स बिलोंग्स टू ओनली बुद्धिज्म, ठीक है. बिकॉज जो एलोरा है, एलोरा बिलोंग्स टू, इसमें जो भी 31 केव्स हैं, सम बिलोंग्स टू बुद्धिज्म, सम बिलोंग्स टू हिंदू एंड सम बिलोंग्स टू जैन, बट अजंता के ऑल 29 केव्स आर बिलोंग टू बुद्धिज्म. दैट मीन्स बोथ डू नॉट बिलोंग टू द सेम रिलीजियस डिनोमिनेशन, बिकॉज महाबलीपुरम हिंदू एंड अजंता दिस योर बुद्धिज्म. नाउ बोथ हैव रॉक कट मोन्यूमेंट्स. सो बोथ, यस बोथ आर रॉक कट मोन्यूमेंट, इट इज करेक्ट. ओके बिकॉज महाबलीपुरम में भी रॉक कट टेम्पल्स, जो टेम्पल जो बनना शुरू हुआ था, सो फर्स्ट उन्होंने स्टार्ट किया था रॉक कट टेम्पल से ही. और उन रॉक कट टेम्पल को क्या वो नाम देते थे? रॉक कट टेम्पल्स नॉन एज मंडपा. ओके प्लीज टेक इट, दे आर नॉन एज मंडपा. ओके दे वर स्टार्टेड बाई महेंद्र वर्मन. सो महेंद्र वर्मन का फेज फर्स्ट था, उसके बाद नरसिम्ह वर्मन आएंगे. नरसिम्ह वर्मन ने जब ये रॉक कट टेम्पल में कुछ पॉलिश्ड एंड रिफाइंड किया तो उसको मंडपा नहीं बोला, उन्होंने उसको बोला रथा. प्लीज टेक केयर, रथा. ओके तो पहले रॉक कट टेम्पल्स देवर नोन देयर मंडपा, लेटर देवर नोन एज रथा. और रथा में भी सबसे जो बड़ा रथा है उसको धर्मराज युधिष्ठिरा का जो रथा है उसको सबसे बिग बड़ा रथ बोलते हैं, एंड द्रौपदी का रथा सबसे स्मॉलेस्ट रथा बोलते हैं वहाँ पे, ठीक है. सो डेफिनेटली आपका आंसर होगा बी. नाउ वी आर मूविंग टू क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, which referenced with reference to the cultural history of medieval India, consider the following statement. Siddhara or Sitaras of Tamil region were monotheistic and condemned idolatry. देखो ये चीज़ जो थी वो उस समय न्यूज़ में थी, ओके इसलिए ये क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि डेफिनेटली दे वर एक्चुअली अगेंस्ट दिस कास्ट सिस्टम, दे वर मोनोथिस्टिक, दे वर अगेंस्ट दिस आइडल वर्शिपिंग, दिस स्पेशली आपका सिद्धास, ओके और उनको सितार भी बोलते हैं, ठीक है. दीज आर सम पंथीज वर ग्रुप आर देयर, सो दे वर अगेंस्ट दिस आइडोलेट्री. सो ये न्यूज़ में था. अगर आपको पता भी नहीं है तो डेफिनेटली यू कैन लीव दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन. अदरवाइज ये करंट लिंगायत जो अभी करंट में चल रहा है इशू, स्पेशली बासोवन्ना ओके के लिए, क्योंकि अभी बहुत सारा बासोवन्ना के न्यूज़ में आया, तो डेफिनेटली एक बार देख लेना स्पेशली ये लिंगायत का ओके फॉर्म का और ये वैरशैवा, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, और ये चीज़ जरूर एक बार देख लेना लिंगायत एंड वैरशैवा में व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस. सो यहाँ पे लिंगायत ऑफ कन्नडा रीजन क्वेश्चन द थ्योरी ऑफ रीबर्थ एंड रिजेक्टेड द कास्ट हायरार्की, ठीक है. कुछ क्वेश्चन द थ्योरी ऑफ रीबर्थ एंड रिजेक्टेड द कास्ट हायरार्की, डेफिनेटली दे हैव रिजेक्टेड द कास्ट हायरार्की, सो डेफिनेटली दिस इज द करेक्ट. सो ये इजी क्वेश्चन है, अपने आप आपका बन जाएगा. ओके थ्योरी ऑफ रीबर्थ तो नहीं, लेकिन कास्ट हायरार्की को उन्होंने अगेंस्ट गए हैं. सो वन इज द राइट आंसर. लिंगायत जो है ये एक्चुअली में इस्ता लिंगा को मानते हैं, इस्ता लिंगा. व्हाट इज इस्ता लिंगा? इस्ता लिंगा मीन्स सपोज दे एक्चुअली सिर्फ शंकर भगवान जो है ना, उनका जो लिंग फॉर्म स्मॉल फॉर्म जो होता है इसी को ही वे पूजा करते हैं. मतलब शंकर की जो ह्यूमन फिगर है उसको दे डू नॉट एक्सेप्ट, ह्यूमन फिगर ऑफ लॉर्ड शिवा दे डू नॉट एक्सेप्ट. सो अभी रिसेंटली कर्नाटक गवर्नमेंट हैज गिवन देम माइनॉरिटी स्टेटस, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, माइनॉरिटी स्टेटस अभी स्टेट गवर्नमेंट ने दिया है इसलिए फाइनली नहीं मिला है. इट मस्ट बी अप्रूव्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट फर्स्ट. सो अभी वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास फाइल है, और क्या फायदा हो जाएगा इफ सपोज दे गॉट दिस माइनॉरिटी स्टेटस? तो उनको फायदा हो जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो आपका आर्टिकल 25-28 है ये उनको फायदा हो जाएगा, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, और जो आर्टिकल नंबर 29-30 है ये उनको फायदा हो जाएगा, बिकॉज दे विल गेट दिस कल्चरल एंड एजुकेशनल बेनिफिट हियर, ठीक है. सो करेंटली एक्चुअली में इंडिया में गवर्नमेंट ने 6 रिलीजन को जिसको माइनॉरिटी कैटेगरी में डाला हुआ है. हिंदुज़म इज नॉट द माइनॉरिटी, सो प्लीज डोंट फॉरगेट कि आप हिंदुज़म का नाम मत लेना, हिंदुज़म माइनॉरिटी में है. सो इस्लाम दैट इज माइनॉरिटी में है, ओके सिख आपका माइनॉरिटी में है, बुद्धिज़्म जैनिज़्म ओके एंड बुद्धिज़्म जैनिज़्म एंड जोरास्ट्रम दैट इज ऑल्सो. सो 1, 2, 3, 4, 5.
okay. So these are Christianity, these are the six religion जो government of India ने notify किए, और Jainism जो है ना सबसे younger notified minority है, जो 2014 में Congress government ने इसको notify किया था as a minority. Now we are coming to question number 6. Okay, question number 6. इसमें consider the following papers, famous places and region. Bodh Gaya and Bagelkhand. See, अगर हम मैप देखें ये, ठीक है, ये मैप देखें यहाँ पे, तो सपोज एग्जांपल जो आपको बघेलखंड रीजन है वो एमपी का जो रीजन है, एमपी का जो ये वाला रीजन है यहाँ पे, जहाँ पे अमरकंटक रीजन है, मिर्जापुर रीजन है, यहाँ पे ये बघेलखंड रीजन है. और आपका जो बिहार रीजन है, बिहार आपका यहाँ पे है, और ये बोधगया यहाँ पे है. तो डेफिनेटली ये तो दोनों मैच हो नहीं रहा है, तो फर्स्ट तो रॉन्ग हो गया. जब फर्स्ट रॉन्ग हो गया तो अपने आप ऑप्शन ए भी इलिमिनेट हो गया एंड ऑप्शन डी भी इलिमिनेट हो गया. अब आते हैं खजुराहो बुंदेलखंड. तो खजुराहो बुंदेलखंड, सो डेफिनेटली हमको पता है खजुराहो टेम्पल वो बुंदेलखंड में ही है, ओके, बुंदेलखंड रीजन में, स्पेशली झांसी ओचरा रीजन. सो सेकेंड स्टेटमेंट करेक्ट है, तो अभी भी हमको पता नहीं चलेगा. शिरडी दैट इज विदर्भा, इतना पता है शिरडी महाराष्ट्र में है, तो विदर्भा रीजन थोड़ा, क्योंकि शिरडी नासिक के पास, नासिक से हम लोग शिरडी जाते हैं, ठीक है ना. सो नासिक रीजन विदर्भा रीजन है. तो थर्ड जो करेक्ट है, थर्ड लेकिन इसमें है नहीं आपका ऑप्शन, तो डेफिनेटली ये इनकरेक्ट हो गया. अब आपका यही बचा है, अब तिरुपति, तिरुपति रायलसीमा रीजन में ऑलरेडी आता है, तिरुपति रीजन इज इन रायलसीमा रीजन. सो ये इजी था, इलिमिनेट मेथड से हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं. अभी आते हैं 2017 के क्वेश्चन में. 2017 में क्या क्या पूछा गया था, 2017 में आपको फर्स्ट क्वेश्चन आया था विथ रेफरेंस टू द डिफरेंट बिटवीन कल्चर ऑफ ऋग्वेदिक आर्यंस एंड इंडस वैली. सिंपल मींस दे वर आस्किंग अबाउट ऋग्वेदिक आर्यंस वर्सेस इंडस वैली सिविलाइजेशन, करेक्ट. इसमें क्या था, सबसे पहले इसमें है कि ऋग्वेदिक आर्यंस यूज द कोट ऑफ मेल एंड हेलमेट इन वारफेयर. सो हमको पता है ये सारी चीजें आर्यन लोगों के पास थी, दैट इज वाई दे वर विनिंग द वॉर. सो एंड वेयर इज पीपल ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन डिड नॉट लीव एनी एविडेंस ऑफ यूजिंग देम. सबसे पहले जो इंडस वैली के जो लोग थे दे वर मोस्टली ट्रेडर्स थे, ओके, ट्रेडर्स थे, और हमें कोई भी वार रिलेटेड वीपन नहीं मिला है. वार रिलेटेड वीपन्स वर नॉट फाउंड इन इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है. तो इसीलिए ये स्टेटमेंट क्या है कि यूज दिस एंड दे इंडस वैली डिड नॉट लीव एनी एविडेंस, ये करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा. सेकेंड इज ऋग्वेदिक आर्यंस न्यू गोल्ड सिल्वर एंड कॉपर वेयर इज इंडस वैली न्यू ओनली, ओनली टर्म लग गया है. तो अपने आप देखो हमको पता है कि इतना तो ऐसा तो नहीं होगा कि इंडस वैली वाले ओनली कॉपर एंड आयरन के बारे में जानते हो, दे मस्ट बी अवेयर ऑफ सम अदर मेटल्स आल्सो, ओके. आपको नहीं पता है कि कौन सा मेटल, लेकिन ओनली से टू ओनली, ये थोड़ा डाउट वाला क्वेश्चन हो जाएगा. तो ये अपने आप ही आपका रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा, क्योंकि हमको पता है कि जो ऑर्नामेंट्स होते थे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, ऑर्नामेंट्स दे वर मेड अप ऑफ गोल्ड आल्सो, ओके, गोल्ड, एंड जिसको अनुप्रम बोलते हैं, अनुप्रम, करेक्ट, अनुप्रम भी बोलते हैं गोल्ड. एंड उनके जो मेटल्स और स्पेशली बीड्स, ओके, दे वर मेड ऑफ गोल्ड, दे वर मेड ऑफ वुड आल्सो, ओके, दे वर मेड ऑफ ब्रॉन्ज आल्सो, बिकॉज ब्रॉन्ज कल्चर था, ओके. जब ब्रॉन्ज कल्चर था तो उनको कॉपर की भी जानकारी थी, तो उनको टिन की भी जानकारी थी. तो डेफिनेटली यहाँ पे लिखा है सिर्फ कॉपर, व्हाट अबाउट टिन, उनको टिन की भी जानकारी थी. टिन दे वर टेकिंग फ्रॉम अफगानिस्तान रीजन एंड कॉपर दे वर टेकिंग फ्रॉम राजस्थान का रीजन. राजस्थान का कौन सा, खेतरी माइन. सो इतनी ही नॉलेज के हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि ये स्टेटमेंट अपने आप रॉन्ग हो गया. तो थर्ड स्टेटमेंट जो रेकेंड रॉन्ग हो गया, तो ये भी आपका इलिमिनेट हो गया और आपका ये भी इलिमिनेट हो गया. अब आपका थर्ड स्टेटमेंट है ऋग्वेदिक आर्यंस हैड डोमेस्टिकेटेड द हॉर्सेस वेयर इज देयर इज नो एविडेंस ऑफ इंडस वैली पीपल हैविंग बीन अवेयर ऑफ दिस एनिमल. मींस हॉर्सेस, डेफिनेटली इतना पता है ऋग्वेदिक के पास हॉर्सेस थे, तभी तो वो सेंट्रल एशिया से दे कैन एंटर इनटू द इंडिया ओवर द चैरियट ऑफ दिस हॉर्सेस, करेक्ट. बट इंडस वैली को पता था या नहीं, तो हमने कई बुक में पढ़ा है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में डेफिनेटली कि हॉर्सेस के बारे में हमको ज्यादा जानकारी नहीं है, वी हैव वेरी लेस एविडेंस. फॉर एग्जाम्पल हमको पता है कि लोथल एक प्लेस है और मोहन जोदाड़ो प्लेस है, जहाँ पे कहीं कहीं पे हमको थोड़ा सा एविडेंस हॉर्सेस का मिला है,
ओके हॉर्सेस का जरा सा ज्यादा डिटेल में नहीं, एक्चुअली हॉर्सेस और कैमल का एविडेंस हमारे पास बहुत कम है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये है कि बट द स्टेटमेंट पढ़ो, ऋग्वेदिक आर्यंस हैड डोमेस्टिकेटेड द हॉर्सेस वेयर देयर इज नो एविडेंस। अब नो एविडेंस का मतलब बिल्कुल नहीं मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे हमको थोड़ा बहुत एविडेंस मिला है। सो सेकेंड स्टेटमेंट तो सॉरी थर्ड स्टेटमेंट तो करेक्ट हो गया, सॉरी इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि देयर इज नो एविडेंस ऐसा तो नहीं है, देयर इज एविडेंस इज अवेलेबल, चाहे कितना भी छोटा इज डिपेंडेंस हो बट एविडेंस हैज बीन फाउंड। सो थर्ड स्टेटमेंट भी आपका रॉन्ग हो गया। सो आपका करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा ए। नाउ वी आर मूविंग टू क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेकंड है विद रेफरेंस टू द रिलीजियन हिस्ट्री ऑफ इंडिया कंसीडर द फॉलोइंग कि स्वतांत्रिका इन समित्रिया वर द सेक्ट्स ऑफ जैनिज्म। सी ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपको यूपीएससी में आ सकते हैं और आते भी हैं कभी कभी। सो इस टाइप के क्वेश्चंस में डेफिनेटली आपने इनका नाम नहीं सुना होगा, बिकॉज ये आपको अगर आप हिस्ट्री ऑप्शनल पढ़ोगे तो हिस्ट्री ऑप्शनल की बुक में ये चीज़ें अवेलेबल होंगी बट नॉट फॉर जीएस पेपर। सो डेफिनेटली इस टाइप ऑफ क्वेश्चन में टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है और तुक्काबाजी भी नहीं करना है। यू कैन सिंपली लीव दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, करेक्ट, इनको आपको नहीं सॉल्व करना है, ऐसे क्वेश्चन आएंगे और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना भी नहीं कि उन्हीं सब के लिए आप एक स्पेसिफिक बुक पढ़ना शुरू कर दो। सो लीव दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, बेसिक अंडरस्टैंडिंग होना जरूरी है। लेकिन हम लोग इसको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि स्वतांत्रिका एंड समित्रिया वर द सेक्ट्स ऑफ जैनिज्म। नहीं, ये सेक्ट्स ऑफ जैनिज्म नहीं है, ये सेक्ट्स किसके हैं, ये बुद्धिज्म के। एक्चुअली हमने बुद्धिज्म के कितने सेक्ट्स पढ़े हैं, बेसिकली हम कहीं पे भी पढ़ते हैं बुद्धिज्म के, हम लोग पढ़ते हैं कौन से कितने, एक तो हम लोग हिनायना सेक्ट पढ़ते हैं, ठीक है, हिनायना सेक्ट, अनदर महायाना सेक्ट और थेरावेदा, ओके, थेरावेदा सेक्ट पढ़ते हैं। लेकिन बुद्धिज्म के और भी बहुत सारे सेक्ट्स हैं और ये और सम ऑफ द सेक्ट्स ये हैं, ठीक है। स्वतांत्रिका एंड समित्र दे वन नॉट द सेक्ट्स ऑफ जैनिज्म। एंड देन आते हैं सर्ववस्तुवेदना हेल्ड दैट द कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ फिनोमेना वर नॉट होली मोमेंट्री बट एग्जिस्टेड फॉर एवर इन लेटेंट फॉर्म। ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। सो आपका सिर्फ और सिर्फ टू वाला करेक्ट है और ये फर्स्ट रॉन्ग है, ठीक है। सो ऑप्शन इज टू। नाउ वी आर मूविंग टू क्वेश्चन नंबर थर्ड। पेंटिंग ऑफ द बोधिसत्व पद्मपानी इज वन ऑफ द मोस्ट फेमस एंड इलस्ट्रेटेड पेंटिंग एट अजंता बदामी बाग एलोरा। सबसे पहले इनमें कॉमन चीज आप पढ़ लो कि इनमें व्हाट इज द कॉमन थिंग्स आर हियर, ओके। सो व्हाट इज द कॉमन थिंग्स यहाँ पे आपकी, सो कॉमन थिंग आपकी, जस्ट वन मिनट वेट करो, ओके। कॉमन थिंग्स क्या है कि ये सारी केव हैं, बाग केव, ओके। यहाँ पे मूरल पेंटिंग्स है आपकी, अजंता फुल बुद्धिज्म के लिए है, एलोरा बुद्धिज्म हिंदुज्म सभी के लिए है, बाग केव बुद्धिस्ट केव है, बदामी केव हिंदू केव है और जैन केव है, ठीक है ना। सो बुद्धिसत्व क्या है इसके बारे में ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। बोधिसत्व पद्मापानी इज द मोस्ट फेमस, ये एक्चुअली पेंटिंग अजंता में है और ये उसकी पद्मापानी का फिगर है, ये पद्मापानी इनके हाथ में फ्लावर है, ठीक है, इसी को पद्म पानी फ्लावर है। और ये इमेज आपकी एनसीईआरटी की बुक में दी हुई है, 11th स्टैंडर्ड की, ओके, इंट्रोडक्शन ऑफ आर्ट की बुक में। हमने ऑलरेडी आपको बताया जितनी भी इमेज दी हुई है उन इमेज को डिटेल में एक बार फिर से पढ़ लो, क्योंकि यूपीएससी इन इमेज को पूछता है। सो राइट आंसर वाज अजंता। नाउ वी आर मूविंग क्वेश्चन नंबर फोर, ओके। सो हियर इन क्वेश्चन नंबर फोर वी आर गोइंग टू डिस्कस की सम ट्रेडिशंस एंड सम कम्युनिटीज, उनके बारे में बताना है कि वेदर मैच करेक्ट है या नहीं। मोस्टली यूपीएससी करेक्ट मैच ही पूछता है, इनकरेक्ट नहीं पूछता है, लेकिन फिर भी इस बात को ध्यान रखना कि वो करेक्ट लिख रहे हैं इनकरेक्ट लिख रहे हैं, ठीक है। इसमें फर्स्ट है चालीवा साहिब फेस्टिवल सिंधीज, तो चालीवा फेस्टिवल रिगार्डिंग एक्चुअली झूलेलाल है, सो फर्स्ट पेयर इज राइट। सो ये फर्स्ट पेयर है वो राइट है। नंदा राज जात यात्रा, नंदा एक्चुअली नंदा वैली जो है, नंदा देवी, ओके, इस हिल्स है वहाँ पे ये जाट यात्रा होती है, बट नंदा देवी स्पेशली उत्तराखंड में आएगा, उत्तराखंड में गोंड्स नहीं होते हैं, ठीक है। गोंड्स आपके किस में, छत्तीसगढ़ रीजन में गोंड आपको मिल जाएंगे, सम बिहार में सम ऑफ द गोंड्स मिल जाएंगे, आपके झारखंड में मिल जाएंगे गोंड्स, तो इन रीजन में आपको गोंड नहीं मिलेंगे। सो डेफिनेटली ये आपका एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। नाउ वी आर मूविंग टू, ओके, नाउ सो वी आर मूविंग टू, सो सेकेंड तो आपका पेयर रॉन्ग ही हो गया ये। उसके थर्ड है वारी वर्कारी, एक्चुअली मगर वर्कारी नाम सुनाओ, वर्कारी नाम पंढरपुर जो है ना, पंढरपुर कहाँ है आपका, पंढरपुर महाराष्ट्र में है, ओके। स्पेशली आप जो पुणे जाओगे, पुणे से थोड़ा सा दूर निकलोगे, अराउंड मोर देन 30-40 किलोमीटर, वहाँ पे पंढरपुर एक विलेज है। सो दे आर नॉन फॉर वर्कारी, संत के नाम में जिसको बोलते हैं विठोबा, ओके, विठोबा, तो उससे रिलेटेड ये है।
सो वर्कारी ये संथल लिख दिया है तो संथल ट्राइब होगा नहीं, संथल ट्राइब आपका झारखंड, इन सभी रीजन में दे आर नॉट नेटिव टू महाराष्ट्र, तो ये भी इनकरेक्ट मैच हो गया। सो ओनली ऑप्शन बचा आपका ए। नाउ वी आर मूविंग टू फिफ्थ विथ रेफरेंस टू मणिपुरी संकीर्तना। तो एक बात बताइए, संकीर्तना कब पढ़ते हो? जब आप मणिपुरी क्लासिकल डांस पढ़ते हो, क्लासिकल डांस। तो आपको पता है ये मणिपुरी क्लासिकल डांस आया कहाँ से? ये आया एक्चुअली फोक मिथोलॉजिकल, इसकी स्टोरी है कि लॉर्ड शिवा एंड पार्वती, ओके, जो लॉर्ड शिवा हैं, ओके, एंड पार्वती, ओके, डिसेंडेड टू द अर्थ एंड देन दे हैव डन डांस विथ लोकल गांधर्वास। और यही डांस के बाद मणिपुरी डांस का एलिमेंट आ गया। सेकेंड थ्योरी बोलती है कि दे आर कमिंग फ्रॉम एलिमेंट फ्रॉम थांगता। क्या है? मणिपुरी मार्शल आर्ट है, वहां से मणिपुरी डांस आया। थर्ड इंपॉर्टेंट है कि एक लाय हरोबा करके उनका फेस्टिवल होता है मणिपुर में, लाय हरोबा। ये फेस्टिवल होता है हार्वेस्ट सीजन के बाद, उसकी सेलिब्रेट करने के लिए। सो वहां से भी जो डांस होता है, वहां से भी एक मणिपुरी क्लासिकल डांस का एलिमेंट आया। फोर्थ एलिमेंट जो है वो संकीर्तना से आया। संकीर्तना क्या है? ये सेलिब्रेटरी डांस है, जो मैरिज, रॉयल कोर्ट, यहाँ पे सब में होता है, तो संकीर्तना से भी आया। तो ये मणिपुर में, तो यही क्वेश्चन उन्होंने पूछा, व्हाट इज संकीर्तना इज? सो इट इज अ सॉन्ग एंड डांस परफॉर्मेंस। तो यहाँ से आपको पता चल गया डेफिनेटली ये यही है, इट इज अ सॉन्ग एंड डांस परफॉर्मेंस। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो करेक्ट हो गया, तो इसका मतलब ये तो अब होगा नहीं। देन सिम्बल्स आर द ओनली म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यूज इन द परफॉर्मेंस। अगर हम मणिपुरी के, अगर हम, इफ वी नो द म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इन मणिपुरी डांस, सो हमको पता है मणिपुरी डांस में म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कौन से होते हैं? एक पुंग होता है, करताल होता है, सिंबल्स होता है, सिंबल्स मीन्स मजीरा प्लस पैना, ये होते हैं इंस्ट्रूमेंट। तो डेफिनेटली ये इंस्ट्रूमेंट संकीर्तना में भी होने चाहिए। सो यहाँ पे लिखा है कि ओनली म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ऐसा तो हो नहीं सकता। ओनली पुंग क्या होता है? पुंग एक ढोलक होती है, उसका शेप ऐसा होता है, ऐसा, ओके, इट इज ढोलक, ठीक है। सो इसका मतलब सिंबल्स आर द ओनली हो नहीं सकता है, तो ये स्टेटमेंट अपने आप रॉन्ग हो गया। तो जहां जहां दो है वो हटा दो, ठीक है। तो अब आपको सिर्फ बी और सी रह गया है ना। अब इट इज परफॉर्म टू द नैरेट द लाइफ एंड डीड्स ऑफ लॉर्ड कृष्णा। तो हमको पता है मणिपुरी डांस का जो डिवोशन, जो थीम है, वो कृष्णा एंड कृष्णास प्रैंक के ऊपर है, एंड सम वैष्णव थीम्स भी है। सो डेफिनेटली अपने आप थर्ड भी करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा, तो बी इज द करेक्ट स्टेटमेंट। नाउ वी आर मूविंग टू क्वेश्चन नंबर 6। विच ऑफ द फॉलोइंग आर फेमस फॉर सन टेम्पल। अगर सन टेम्पल की बात आती है तो हमारे पास, हमारे मन में सिर्फ दो ही टेम्पल सबसे पहले आते हैं। एक को हम बोलते हैं मोधेरा टेम्पल। मोधेरा टेम्पल आपका कहाँ पे? इट इज इन गुजरात, मोधेरा में, ठीक है। इसका एक खासियत ये है कि इसमें इक्विनॉक्स के टाइम में जो सन रेज है सबसे पहले यहाँ पे इंटर होती है। प्लस एक और बात है मोधेरा टेम्पल की, कि उनका जो गेट होता है वो ईस्ट फेसिंग गेट होता है, ईस्ट फेसिंग गेट, करेक्ट। एंड सेकेंड सन टेम्पल जो है वो कोणार्क का जो टेम्पल है उड़ीसा का, उसके बारे में हम लोग जानते हैं, दैट इज ओनली। सो ये कहाँ पे है? सो यहाँ पे कि विच ऑफ द फॉलोइंग आर फेमस फॉर सन टेम्पल। ये तो अमरकंटक, अमरकंटक कहाँ पे है? ये आपके एमपी में है, तो एमपी में ऐसा कोई जानकारी नहीं है कि वहाँ पे सन टेम्पल है। ओमकारेश्वर कहाँ है? ओमकारेश्वर आपका दिस अगेन एमपी में है, ठीक है, तो वहाँ पे भी कोई सन टेम्पल नहीं है। और एक ओमकारेश्वर मैसूर में भी है कोई सन टेम्पल, तो यहाँ पे भी इट इज़ नॉट डेडिकेटेड टू सन टेम्पल। बट ये जानकारी बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर आपको इतना ज़्यादा पता हो डेफिनेटली इस टाइप के क्वेश्चन में आपको छोड़ना ही पड़ेगा, अगर इस तरह का क्वेश्चन हो, ठीक है। नहीं तो कोशिश करो, अमरकंटक में ऐसा कोई हमने नहीं देखा है सन टेम्पल, सो इसको हम काट सकते हैं, इसको काट सकते हैं, लेकिन फिर भी ओमकारेश्वर को नहीं पता है तो क्या। इवन अरसावल्ली वी हैव नॉट हर्ड, अरसावल्ली। सो अरसावल्ली क्या है कि दिस अरसावल्ली टेम्पल इज देयर, ओके, उसमें पंचायतना स्टाइल का टेम्पल है, ये आंध्र प्रदेश में है अरसावल्ली टेम्पल। और यहाँ पे एक टेम्पल में एक पंचायतन स्टाइल टेम्पल बना है, ऐसा पंचायतन स्टाइल में जो मेन टेम्पल, मेन डाइटी है वो आदित्य है। आदित्य मीन्स सन, आदित्य मीन्स सन, ठीक है। और अदर डाइटीज जो है ना वो आपकी गणेशा पार्वती एंड विष्णु, ओके, एंड शिवा, इनकी है। तो इसलिए ये वाला जो है अरसावल्ली, दिस इज द राइट आंसर, दैट इज फेमस फॉर सन टेम्पल, ठीक है। सो दीज वर द ऑल द इम्पॉर्टेंट
UPSC questions what and culture ke we have discussed in this part. Okay, already apna first part hai, aap first part ka link below video mein dekh sakte ho, wahan pe description mein diya hua hai, wahan se aap click kar sakte ho. Okay, so thank you for to watching this video and please hit like button also and subscribe this channel, okay, to get more such videos. Thank you once again.